छोटे बच्चों को आजकल जेनेटिकली कफ की बीमारी है। छोटे छोटे बच्चों को ब्रोंकाइटिस, एस्थमा, एलर्जिक राइनाइटिस, अलग अलग नाम दे देते हैं। माँ बाप परेशान हो जाते हैं, फिर कुछ कहते हैं वक्त के साथ ठीक हो जाएगा, वक्त के साथ और बढ़ता ही जाता है। फिर इतना ज़्यादा पॉल्यूशन है और बच्चों को वो जो बच्चों को एक्टिविटी करनी चाहिए, सामान्य रूप से बच्चे गेम खेलने लग जाते हैं, थोड़ा बहुत कुछ ऐसे कोई साधारण खेल भी खेल लेते हैं, लेकिन उनसे उनके फेफड़े को पूरा एक्सरसाइज नहीं मिलती। रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए, लंग के लिए प्राणायाम से बेहतर कुछ भी नहीं। प्राणायाम तो करना ही चाहिए। साथ में अब ऐसे ही मैं आपको उपाय बता रहा हूँ कफ के लिए। कफ के लिए सबसे अच्छा उपाय है गिलोय और सासारी। माने सर्दी जुकाम बुखार से लेकर के, कफ से लेकर के सारी बीमारियों के लिए तो बहुत ज़रूरी है गिलोय और सासारी। कुछ दिन लगातार पीजिए, कितना ही वर्ष पुराना, 10, 20, 40, 50 साल पुराना भी आपको अस्थमा है तो पहले दिन से आपको लाभ होगा और 7 दिन में आपके भीतर बहुत बड़ा परिवर्तन आप अनुभव करेंगे और 15-20 दिन से लेकर के 1-2 महीने और मैक्सिमम 3 महीने के अंदर आपका रोग मिट जाएगा। और परमानेंट क्योर होने में हो सकता है आपको 9 महीने लग सके। मैं हमेशा कहता हूँ पहले दिन से लाभ को आप एक्सपीरियंस करते, अनुभव करते हैं, और किसी को 7 दिन में, किसी को 15 दिन में, किसी को 2-3 महीने से लेकर के 9 महीने लग सकते हैं। ये पूरा साइकिल है बॉडी का। वैसे तो एक एक क्षण में हमारे भीतर रूपांतरण होता है। 24 घंटे में उस एक्सपीरियंस को आप देख सकते हैं, माप सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। और 7 दिन में, जो 7 दिन है सप्ताह के, ये पूरा शरीर चक्र और सृष्टि चक्र इसमें चलता है। और फिर 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना, 9 महीने में तो पूरा रूपांतरण। 3 महीने में हमारे शरीर आकार लेता है माँ के कोख में। और ये मैंने हर तरह से एक्सपीरियंस किया, अलग अलग रोगों के बारे में, सामान्य रोगों से लेकर के SRMS, ऑटोइम्यून डिजीज और कैंसर, लिवर फेलियर, किडनी फेलियर जैसे रोगों में 9 महीने में तो पूरा रूपांतरण हो जाता है। जबरदस्त। खैर, अगली बात कर रहा हूँ। कफ रोगों के लिए सबसे अच्छा है गिलोय और